हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हैं दोस्तों। उम्मीद है कि दोस्तों आप लोग अच्छे हैं। दोस्तों हमारे नई वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं दोस्तों, हमारे पास एक KTM डू का व्हील है दोस्तों। ये हम लोग का KTM डू का व्हील है दोस्तों। हम लोग का व्हील ख़राब हो गया है दोस्तों, फट गया है बीच में और टेढ़ा भी हो गया है दोस्तों। इसी कारण से हम लोग इसे गैस वेल्डिंग कर इसे हम सीधा करेंगे दोस्तों। देखिए हम लोग का व्हील बहुत ही ख़राब हो गया है दोस्तों, आप लोग बता रहे हैं दोस्तों। देखिए ये हम लोग का व्हील देखिए कितना टेढ़ा हो गया है दोस्तों, और बीच में दरार हो गया है दोस्तों, जिससे हम लोग का हवा लीक हो रहा है दोस्तों। ये पूरा हवा हम लोग का लीक हो रहा है और हमारा अभी टायर नहीं चल रहा है दोस्तों। इसी कारण से हम लोग लाए इसे गैस वेल्डिंग करने दोस्तों। गैस वेल्डिंग करने के बाद दोस्तों हम इस को हम लोग फिट करेंगे दोस्तों। ऐसे बाइक नहीं चलेगा दोस्तों, ऐसे हम लोग का क्या बाइक चलेगा नहीं दोस्तों। इस कारण से हम लोग देखिए दोनों तरफ हम लोग का आर पार दोस्तों हो गए दोस्तों। पूरे आर पार हम लोगों का फट गया है दोस्तों। पूरे आर पार दोस्तों हम लोग का फट गया है दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं दोस्तों। अब देखिए दोस्तों बहुत ही हम लोग का टेढ़ा हो गया है दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं दोस्तों। बहुत ही टेढ़ा हो गया है दोस्तों। उसके बाद अब हम लोग रिंग को दोस्तों सीधा कराएंगे, उसके बाद हम लेकर जाएंगे दोस्तों। तो दोस्तों देखिए सबसे पहले हम देखिए रिंग को खड़ा कर लेना है दोस्तों। उसके बाद हम लोग गैस से इसे दिखाएंगे दोस्तों। आप लोग जानते होंगे दोस्तों, कोई भी चीज़ कोई भी लोहा का वो है, किसी भी चीज़ गर्म करने पर वो थोड़ा नरम हो जाता है दोस्तों। जैसे ही ये नरम होगा दोस्तों, उसके बाद हम लोग इसे हम्बर से मार कर दोस्तों सीधा करेंगे दोस्तों। चलिए दोस्तों पहले हम इसे खूब अच्छी तरीके से दोस्तों हम गर्म कर दे रहे हैं दोस्तों इसे। मत करो। देखिए दोस्तों हम लोग गर्म कर दिए हैं दोस्तों। अब हम लोग हम्बर से मार कर दोस्तों इसको हम सीधा करेंगे दोस्तों। देखिए एक हम्बर लेना है, एक पत्ती लेना है दोस्तों मोटा थोड़ा। उसके बाद हम लोग हम्बर से मारेंगे दोस्तों और सीधा करेंगे दोस्तों इसको अच्छी तरीके से दोस्तों। हम लोग सीधा कर लेंगे इसको। देखिए हम्बर मार मार कर दोस्तों हम लोग को सीधा करना पड़ता है, इसे बहुत हार्ड होता है दोस्तों। देखिए फिर से हम लोग का थोड़ा गर्म करना होगा, उसके बाद हम लोग हम्बर से मारकर सीधा करेंगे दोस्तों। और दोस्तों अगर आप हमारे YouTube चैनल को अगर देखना चाहते हैं दोस्तों ऐसे ही बाइक से रिलेटेड वीडियो, तो हमारे चैनल को जाकर दोस्तों सब्सक्राइब कर दें, फेसबुक पेज को फॉलो कर दिए दोस्तों, और इंस्टाग्राम को भी फॉलो कर दिए दोस्तों। क्योंकि बाइक से रिलेटेड जो भी जानकारी है दोस्तों हम लोग यूट्यूब पर, फेसबुक पर और इंस्टाग्राम पर हम लोग देते रहेंगे दोस्तों। देखिए दोस्तों हम लोग हिट कर रहे हैं दोस्तों अच्छी तरीक़ा से दोस्तों। हम लोग को हिट कर लेना है दोस्तों। देखिए हिट हो रहा है दोस्तों हम लोग का। उसके बाद हम लोग हम्बर से थोड़ा थोड़ा मार मार कर दोस्तों हम लोग सीधा करेंगे। देखिए हम्बर ले लिए दोस्तों, उसके बाद मारेंगे हम्बर से दोस्तों। चलिए हम्बर से देखिए मार का हम लोग का हो रहा है सीधा, आप देख सकते हैं।
देखिए दोस्तों हम लोग बस थोड़ा मार कर दोस्तों मिला के हम लोग सीधा कर दिए हैं दोस्तों। जितना भी हम लोग का टेढ़ा था वो सीधा कर दिया दोस्तों। अब हम लोग का बीच में जो दरार है दोस्तों उसको ही हम लोग को मिलाना होगा दोस्तों। हम लोग मार को गर्म करके दोस्तों हम लोग मिला दिए हैं दोस्तों। अब जितना भी हम लोग है इधर का जो था ना क्या छेदा मुना का जो फटा हुआ था ना आर से पार दोस्तों, देखिए आर से पार फटा हुआ है दोस्तों। इसको अब हमें मिलाना है। अब हिट हो गया है दोस्तों। उसके बाद हम लोग वेल्डिंग करेंगे दोस्तों। देखिए हम लोग वेल्डिंग कर रहे हैं दोस्तों। अभी फटाफट दोस्तों हम लोग वेल्डिंग करेंगे दोस्तों। अच्छी तरीक़े से वेल्डिंग दोस्तों हम लोग कर लेंगे दोस्तों, जिससे हम लोग का अच्छी तरीक़े से हो सके दोस्तों वेल्डिंग। तो फटाफट दोस्तों हम लोग गैस वेल्डिंग करेंगे दोस्तों। आप लोग को अच्छी तरीक़े से दिखाई दे रहा होगा दोस्तों। वेल्डिंग कर रहे हैं हम अभी। देखिए वेल्डिंग हो रहा है दोस्तों हम लोग का। चलिए तो जितना भी हम लोग का बीच में चलिए तो जितना भी हम लोग का बीच में के था जो फटा हुआ आर से पार दोस्तों उसका हम लोग गर्म करेंगे और उसके बाद हम लोग वहाँ पे गैस वेल्डिंग हम लोग करेंगे दोस्तों। अच्छी तरीक़े से कर देंगे दोस्तों, जिससे हम लोग का फिर से वहाँ से लीकेज ना हो। उससे पहले हम लोग फिर से इसे अच्छी तरीके से दोस्तों हीट कर लेंगे। हम लोग बहुत ही अच्छी तरीके से दोस्तों हीट करना होगा दोस्तों इसे हमें। चलिए दोस्तों हीट कर रहे हैं दोस्तों। उसके बाद हम लोग गैस वेल्डिंग करेंगे दोस्तों। इसको फटाफट दोस्तों कर लेते हैं हीट। कैमरा रुका ना 2-4 महीना और कैमरा आया वाला बा वो एक कैमरा हम ऑर्डर कर दिल मैंने क्या दिल्ली कौन कैमरा कैनन के शूटिंग करे वाला। हां मतलब 18,000 बाप रे। हम वीडियो शूटिंग बोला। हां गाना यूट्यूब बना रहा लोग यार कैमरा की हैं यूट्यूब और आपकी बना रहा लोग। हां रैम से है। हां यार कैमरा वैसा नहीं साला वो कराती है 1.5 लाख का। ए तू ना उतना बड़ा ना ए हट उतना बड़ा ना ना वाले शादी में वैसा ना छोटा नहीं वैसा में छोटा वाला कैनन वाला वो इतना बड़ा वाला इतना बड़ा ओ ये 1.5 लाख कौन के पड़ता ये इधर पड़ देखो क्या आगे किल ला। देखिए हम लोग इस बगल वेल्डिंग कर लिए दोस्तों। कितना अच्छा से हम लोग वेल्डिंग किए हैं दोस्तों, आप लोग को दिखाई दे रहा होगा। अब उसके बाद हम लोग अब दूसरे साइड हम लोग वेल्डिंग करेंगे दोस्तों। इसके बाद अब हम लोग जा रहे हैं दोस्तों। इसके बाद क्या कर रहे हैं दूसरे साइड वेल्डिंग करेंगे दोस्तों। अब चलिए तो दूसरे साइड हम लोग दोस्तों वेल्डिंग करते हैं दोस्तों। देखिए आर पार था ना दोस्तों। कौन फ्री के जाता है कौन रुपये थोड़ी लगा था जा रहे हैं इसी तरह जिस तरह उस बार किए थे इस बार भी उसी तरह दोस्तों फटाफट वेल्डिंग कर लेंगे दोस्तों। पकड़ा चलिए तो दोस्तों तो वेल्डिंग कर लेते हैं फटाफट। जितना देर पकड़े उतना देर के रुपया कम जाएगी पकड़ो ना तुम। देखिए आप लोग बताने जा रहे हैं हम लोग। देखिए कितना अच्छा दिखाई दे रहा है। हम फाइनल हो गया दोस्तों। फोन करो भाई अब जल्दी देर पर एकदम करना चाहते हैं चौथी बेस में आप लोग खराब है थोड़ा दोस्तों। तो
इसी में हम लोग का काम हो रहा है दोस्तों। का नाम है दोस्तों, उसी में हम लोग करा रहे हैं दोस्तों। ये बहुत ही मजा का काम हो रहा है दोस्तों हम लोग का। देखिए उसके बाद हम लोग इसे प्रिंट कराएंगे, उसके बाद फिट करेंगे दोस्तों। अब हम लोग पहले से प्रिंट कराएंगे, उसके बाद फिट करेंगे दोस्तों। अगर इस तरह फिट करेंगे दोस्तों, तो हम लोग का अच्छा नहीं दिखेगा।